जब वो जासूस लड़की सरकारी इमारत से किसी तरह बचकर निकलती है तो सबसे पहले वो अपनी ड्रेस बदल लेती है और किसी सुरक्षित जगह पर जाने की कोशिश करती है। लेकिन पुलिस और स्पेशल फोर्स के सारे अफसर उसे ढूंढ निकालते हैं और मिलकर चारों तरफ से घेर लेते हैं। मगर उस जासूस लड़की को इतनी कड़ी ट्रेनिंग मिली होती है कि वो किसी भी मुश्किल से मुश्किल हालात में हार मानना नहीं जानती। हर मुसीबत से कैसे निकलना है, ये सब उसकी ट्रेनिंग का हिस्सा होता है। तभी उसकी नजर एक आते हुए ट्रक पर पड़ती है और वो सोचती है यही मौका है बच निकलने का। जैसे ही ट्रक पुल के पास आता है वो बिना डरे पुल से नीचे छलांग लगा देती है और सीधा ट्रक के ऊपर गिरती है। वहीं दूसरी तरफ पुलिस अफसर उस पर गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं, जिनमें से एक गोली उसे छूकर निकल जाती है। लेकिन स्पेशल फोर्स के अफसर फिर भी उसका पीछा नहीं छोड़ते।